गाइस, स्वागत है आपका सबका एक फिर से नए ब्लॉग में। और आज का ब्लॉग स्टार्ट कर रहा हूँ मैं अपने होम टाउन से। तो हाल ऐसा है कुछ कि मेरे शरीर में एनर्जी नहीं थी इतनी कि मैं ब्लॉग बनाऊँ आज, क्योंकि आज मैंने अपनी गाड़ी की सर्विस कराई और सर्विस में मुझे पता नहीं था कि इतना मोटा खर्चा हो जाएगा। गैस कमेंट में बताओगे अप्रोक्स कितना आया होगा इसकी 4th सर्विस में, समझ रहे हो? इतना आ गया कि भैया मुझे पसीना आ गया। तो मैं सोच रहा था कि आज ब्लॉग न बनाऊं, लेकिन शरीर में इतनी एनर्जी नहीं थी मेरे कि मैं ब्लॉग बना पाऊं। और है धूप तो नहीं, लेकिन हवा, उप्स, ये हवा का हो या लपट। तो हाँ, मैं कहा था कि आज इसका खर्चा बताऊंगा मैं वीडियो के आपको एंड में। अभी बता दूंगा तो यार फिर मतलब ही क्या निकलेगा मेरा ब्लॉग बनाने का। ठीक है, तो चलते हैं जब तक आएंगे और आप लोगों को दिखाते हैं रिएक्शन। गाइस, रिएक्शन गाइस, हम अपने फिर से आ चुके हैं हमीरपुर में। अभी ही मैं 6 दिन पहले हमीरपुर से वापस गया था, अपने गांव से वापस नोएडा गया था। और नोएडा जाने के बाद में फिर आना पड़ गया गाइस। काम ही कुछ ऐसा लग गया गाइस, हमारे मित्र की सिस्टर की शादी है गाइस, तो हम आवा है। और चेक करो गाइस, चेक आउट दिस। इतनी बड़ी नदी होने के बाद में भी, बेतवा नदी है ये, और इतनी बड़ी नदी होने के बाद में भी पानी नहीं है गाइस, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है और पानी भी सूख जा रहा है। तो गाइस भैया धूप हो रही है कुछ ज़्यादा, पूरा बदन जा रहा है मेरा जल, शरीर पूरा एकदम चिलल मिलल हो रहा है। और समय हो रहा है 2:04। आप समझ लो इतनी कड़ी दोपहर में मैं आप लोगों के लिए ब्लॉग शूट कर रहा हूँ। शर्म करो, शर्म। एक सब्सक्राइब नहीं कर सकते हो तो क्या कर सकते हो फिर? या तो कमेंट में कह दो भैया कि ब्लॉगिंग छोड़ दो, हम नहीं करेंगे सब्सक्राइब। नहीं करोगे तो मैं फिर क्यों अपना तेल फूकूं और क्यों ही ब्लॉग बनाऊं? है, शौक थोड़ी चढ़ रहा है यार मुझे भी। सब्सक्राइब नहीं करते हैं भैया ये लोग, इसे इनका पैसा लग जाएगा बहुत ज़्यादा। क्या बात है गाइस। हरपालपुर 119, पनवाड़ी 98, राट 74, झांसी 193 और ग्वालियर 292 पड़ता है यहाँ से, हमीरपुर से। जिसको जहाँ जाना हो अपना निकल ले। ओके, बाय बाय। तो क्या बोलते हो गाइस, रिवील कर दूँ इसका खर्चा आज का है? कमेंट में करके बताओ। चलो जब तक, हाँ भाई कर लिया कमेंट, कितना आया होगा? तो हाल ये है कि मैं नोएडा से जब आया तो मेरी गाड़ी अप्रोक्स 96 कुछ चल गई थी, है ना? तो इतना चलने के बाद में 96 यार, मोटा मोटा क्या 96, क्या इंग्लिश पे ला हूँ मैं भी। तो 96 चल गई थी, तो इसकी चैन से आवाज़ आ रही थी। तो मैं लेके गया इसको सर्विस सेंटर अपने हमीरपुर, अजय टीवीएस सेल्स। ठीक है, तो वहाँ पे भैया बोले कि सर्विस होनी है। मैंने कहा हाँ सर्विस होनी है, ठीक है। तो उन्होंने गाड़ी सीधे ऊपर लगाई, तो मैंने बोला कि पहले चेक कर लो यार चला के। पता नहीं, मैं इतना बड़ा तो वो हूँ नहीं गाड़ी का मैकेनिक, गाड़ी चलानी आती है लेकिन मैकेनिक थोड़ी हूँ मैं गाड़ी का यार की।
मुझे पता है कि गाड़ी में क्या कमी है क्या नहीं कमी है, ठीक है। मैकेनिक लोगों को ज़्यादा पता रहता है, तो आप लोगों से भी गुजारिश यही है कि अपने गाड़ी की सर्विस टाइम टू टाइम अगर आपके पास अपाचे 2V है तो टाइम टू टाइम 3000 किलोमीटर में करवाते रहिए, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि अपना इंजन सही रहेगा। तो हाँ, मैं कहा था कि भैया बोले कि किए देता हूँ, मैंने बोला कि किए देता हूँ सर्विस। तो भैया से मैंने बोला कि पहले चला के चेक कर लो है। तो भैया गए चलाने, भैया गाड़ी चलाने गए। भैया ने गाड़ी चलाने के बाद में देखा, सीधे बोलते भैया इसकी तो क्लच प्लेट गायब है, इसकी क्लच प्लेट चली गई। मैंने कहा अरे वाह, क्लच प्लेट चली गई। तो मैंने पूछा कि कितने की पड़ेगी क्लच प्लेट। तो भैया ने सीधे बोला भैया 915 या 15 रुपए की, चलो मोटा मोटा पकड़ के चलता है, मुझे याद भी नहीं है। तो 915 रुपए की क्लच प्लेट। फिर भैया ने इंजन खोला, इंजन खोलने के बाद में देखा कि इसके सील वील भी कट गई है, उसका 20 रुपये चार्ज जुला। फिर मोबिल डाला, फिर इसमें मोबिल का फ़िल्टर डाला। तो ऐसे होते करते इसकी सर्विस कॉस्ट मुझे पड़ी है 2350 रुपये। हालांकि इसकी कॉस्ट आई थी 2400 रुपये। तो भैया 50 रुपये हमने कह दिया भैया यार कुछ तो डिस्काउंट दो यार, इतनी दूर से, अब नोएडा से यार तुम्हारे गाड़ी चल के आई है और ओ मत तुम डिस्काउंट ना दो तो यार, है ना, फिर बेकार है यार सर्विस करवाना। तो भैया ने दे दिया हमको डिस्काउंट, तो भैया हम भी खुश हो, भैया भी खुश, ठीक है। तो गाइस कमेंट में बताना आप लोगों का लास्ट खर्चा, अगर क्लच विलेज प्लेट अगर गई है आप लोगों का गाड़ी का, तो कितना अप्रोक्स कितना आया है आप लोगों का खर्चा, ठीक है। अपाचे 2V, ओनली फॉर अपाचे 2V। 4V का मुझे पता नहीं कितना आया होगा, कितना नहीं आता है, क्योंकि अपने पास है नहीं तो यार पता नहीं इसकी। और भैया इसकी क्लच प्लेट मैंने फूक दी 9600 पे, ठीक है, 10,000 भी नहीं चली थी इसकी, अभी ये 4th सर्विस थी। और ये समझ लो कि भैया इसकी क्लच प्लेट इज गॉन ब्रो। जाएगी यार क्लच प्लेट, जब 138 भगा दी जाएगी, है ना। तो चलते हैं आगे और मिलते हैं। अभी मेरा गला भी सूख रहा है, कहीं ठंडी सी जगह देखते हैं भैया और पानी आनी पीते हैं, फिर आपसे करते हैं वार्तालाप। क्योंकि अब जा रहा है मेरा गला बहुत ज़्यादा सूख, क्योंकि गर्मी का तो पता नहीं, लेकिन शायद आप लोगों को भैया धूप दिख रही हो। कुल मिला के धूप हो रही है बहुत ज़्यादा, और धूप से ज़्यादा तो यार ये हवा होती तो ठीक है, ताला लपट चल रही है बहुत तेज़ यार। गाड़ी पूरी ऐसे हुई है हवा में, समझ रहे हो। तो गाड़ी खींच भी नहीं पा रही है, इसीलिए तो भैया 2 दिन का सफ़र बहुत बेकार। तुम गाड़ी 100 भगा भी नहीं पाओ कभी, ये समझ लो, ये आलम रहता है। गाइस रिएक्शन लमडा ये जा रहा था बाइक पे, अभी देखो दिखाता हूँ दोबारा, ठीक है। आजा छोटू इज कमिंग। अभी छोटू आएगा, छोटू पीछे रही है यार। गाइस रिएक्शन गाइस, ड्राइवर भी देख रहा था। गाइस ये ठुकी पड़ी है गाइस, इसके एल लगे पड़े हैं। ऐसा मौसम रहना चाहिए, है ना। तो इस तरह का मौसम रहे तो क्या ही पूछना, लेकिन नहीं रहेगा भैया, हमें पता है नहीं रहेगा। यहाँ रहेगा और अभी आगे खट से ऐसे धूप, एकदम सूर्य देवता ऐसे जगमग हो जाएंगे पूरे, एकदम पूरे रोड में लाल धूप है धूप। पता नहीं कितना धूप एकदम कितना तेज है इनके उनमें किरणों में, है ना। तो गाइस यहाँ ज़्यादा बकचोदी नहीं करते हुए, मेरा गला सूख रहा है तो मैं आगे चल के पानी पीता हूँ और चलता हूँ आगे और पहुँचता हूँ, फिर आप लोगों से मिलता हूँ, सब कुछ डिटेल में बता दूँगा गाइस। ओके, बोलना है क्या नहीं बोलना है
है ना गाइस। चेक करो गाइस, चेक करो ट्रैक्टर गाइस। कहाँ देखने को मिलता है, नहीं देखने को मिलता है गाइस। मिलता है नोएडा में लेकिन उतना नहीं मिलता है। ऐसा नहीं है कि ट्रैक्टर नहीं है उधर, ट्रैक्टर है लेकिन वहाँ 4 व्हीलर ज़्यादा है गाइस, 4 व्हीलर ज़्यादा है उधर। तो ठीक है चलो यार आगे चलते हैं। जय भोले बाबा। अरे पता नहीं कौन से बाबा हैं, भोले बाबा तो नहीं थे लेकिन जौन से भी बाबा हों तो चलते हैं गाइस। वेलकम बैक टू द खुदा हुआ रोड। तो भैया पता नहीं ये रोड कब तक सही होगा। और हमने डाले थे कुछ कपड़े भी अपने जो नोएडा से लेके आए थे, उनकी थोड़ी सी फिटिंग कराने के लिए, क्योंकि कल है शादी सादा। तो हमने सोचा आज ही क्यों ना फिटिंग विटिंग भी करा ली जाए, क्योंकि भैया इनसे बहुत बच के नहीं अगर चढ़ गई ना तो सीधे 3500 मांगेंगे। इससे पहले बात नहीं बने हैं। अच्छा 10,000 मांगेंगे। 3,000 वाला ज़माना चला गया है। अभी नहीं, 3 महीने बाद 10,000 की सेल कर दे। जय बजरंगबली, जय शिव शंभू। ये तो सही है इन लोगों का। अगर गलती से एक्सीडेंट हुआ तो गाइस ये रहा वो भूतिया पेड़, यही है जिसकी कहानियाँ बचपन में सुन सुन के डर जाया करते थे। करूँगा कभी फुर्सत में एक्सप्लेन। अगर कमेंट करोगे तो, नहीं करोगे तो नहीं करूँगा एक्सप्लेन। शौक थोड़ी चढ़ रहा है हैं। बाइक वालों का तो ठीक है चाचा, यहाँ पे है बाइक वालों का तो ठीक है। रिक्शा वाले तो पेट वेट भी उखाड़ देंगे यहाँ पे। इतना खुदा हुआ रोड है यार। तभी तो हमने सुबह पापा को फ़ोन करके बुला लिया था। नहीं पता लगा हम घर पहुँचते पहुँचते हमारा पेट है उखड़ जाए तो भैया का मतलब रह जाए है। जय हो वीरभद्र। ले भैया फट गया टायर, देख कितना बुरा हाल है। ट्रैक्टर देख। ओवरलोड करके चलेंगे इसी गर्मी में तो क्या होगा, टायर फटेगा है ना। और बीच रोड में टायर में कम ज़्यादा हुआ नहीं, उससे में काम खराब है। और बीच रोड में फटा है टायर। तो गाइस मिलते हैं फिर से किसी नए व्लॉग में। और आज का व्लॉग करते हैं यहीं पे एंड, क्योंकि समय हो गया है। ये 3 बजने वाला है ऑलमोस्ट ठीक है। और ये रहा अपना घर जो कि अभी बन रहा है। बन जाएगा तो फिर देखेंगे कैसा बनता है। तो मिलते हैं किसी दूसरे व्लॉग में, और जब तक के लिए टाटा बाय बाय, शुभ रात्रि।